गुड आफ्टरनून फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है और एंड्रॉयड फ़ोन की जो ईयर पीस है यहाँ पे आप देख सकते हैं, इससे आवाज़ बहुत ही कम आ रही है जिसकी वजह से मुझे सुनाई नहीं दे रहा है कॉल्स में। और इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत, ना ही रिपेयर शॉप जाइए, ना ही आप कोई मैकेनिक के पास जाइए जो फ़ोन ठीक करते हो, किसी के पास जाने की और एक पैसा भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। पहले आप ये चीज़ कीजिए, अगर सच में ये कामयाब ना हो, आपको सक्सेस ना मिले तो आप बेशक बेझिझक जाए आप रिपेयर शॉप में, लेकिन पहले ये काम कर लें। अगर ठीक ना हो तो फिर जाए, क्यों आप अपना पैसा बर्बाद करेंगे। इसके सॉल्यूशन के लिए, क्योंकि आवाज़ यहाँ से नहीं आ रही है, इसके सॉल्यूशन के लिए आपको कुछ नहीं करना है। आपके घर में एक सूखा टूथब्रश जो आप यूज़ करते हो उसी को लीजिए, कहीं आपको कुछ खरीदने की ज़रूरत नहीं। ये लीजिए, इसके ब्रिसल्स सूखे होने चाहिए ना, अगर ये भीगे होंगे तो आपका प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ पे भीगा नहीं होना चाहिए, ये सूखा होना चाहिए। तो ये चीज़ अगर आप लेंगे, आपको कुछ नहीं करना। ये ब्रश को लेकर ये जो है ईयर पीस में आपको इससे साफ़ करना है, ब्रश जैसे आप करते हैं नॉर्मली उसको साफ़ करना है। और यहाँ का जो स्पीकर का ग्रिल है इसको अच्छे तौर पे आपको साफ़ कर लेना है ताकि ये एकदम से साफ़ हो जाए, है ना। तो ये जैसे साफ़ हो जाएगा, थोड़ी देर के बाद आप उसको एक फूंक मार दें उसमें हवा की, आपके मुंह से इसमें कर दें। थोड़ी देर बाद आप खुद चेक कीजिए, उसके बाद कॉल करके। मैं आपको 100% गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि इसमें जो आवाज़ अब आ रहा होगा ब्रश चलाने के बाद, ये पहले वाले जो आपको सुनाई नहीं दे रहा था वो उससे बेहतर होगा। 101% मैं आपको गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। अगर इसके बाद भी आपकी आवाज़ नहीं आए तो आपके स्पीकर की प्रॉब्लम हो सकती, तब आप खर्च करें पैसे। लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आप एक बार ब्रश से ज़रूर ट्राई करें। आपको ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, सूखे ब्रश में, टूथब्रश में आपको इसको क्लीन करना है। कुछ ज़्यादा दबाव नहीं डालना है, प्रेशर नहीं डालना है, इसको आपको ब्रश क्लीन करना है। फिर आप देखिएगा, ये अगर, क्योंकि आपका फ़ोन बहुत देर से यूज़ होता है, इसमें डस्ट पार्टिकल्स, धूल वगैरह आके जम जाते हैं जिसकी वजह से स्पीकर ब्लॉक हो जाता है और आपको आवाज़ सही से सुनाई नहीं दे रही है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बहुत शुक्रिया आपने इस वीडियो को देखा। अपना 2 मिनट 33 सेकेंड आपने यहाँ पे आपने हमको दिया। थैंक यू फॉर दैट। कीप वॉचिंग माई चैनल वीडियोज़। Farhan Worlds. Thank you.